आज हम आपको जानवरों और पक्षियों के बारे में हम बताएंगे। जो उड़ने वाले होते हैं उन्हें हम पक्षी कहते हैं, ठीक है। और जो नीचे जमीन पर चलते हैं उन्हें हम जानवर कहते हैं। पक्षी में कौन कौन से आते हैं, जैसे कि कौआ, चील, तोता, हाँ जी, बाज, वेरी गुड। और जानवर में हाथी, बकरी, भैंस, हाँ जी। और जो दूध देने वाले होते हैं जानवर उन्हें पालतू जानवर कहते हैं, जो हम घर पर रखते हैं, जैसे कि गाय, भैंस, कुत्ता, बकरी। कुत्ता हो गया पालतू जानवर हो गया, ठीक है। घोड़ा, घोड़ी, ये पालतू जानवर होते हैं। और चिड़िया कौन सा जानवर है, उड़ने वाला पक्षी है ना, हाँ उसे पक्षी कहेंगे। और ये किसकी तस्वीर है, हाथी की। हाथी कहाँ रहता है, वेरी गुड। आज हम आपको हाथी की कविता सुनाएंगे, ठीक है। आप पीछे पीछे बोलना, सुनाए। हाथी राजा बहुत बड़े, सूंड हिलाते कहाँ